असलकम वह वर्का ये एक ऐसा बयान है और मुख्तर सा क्लिप है जिसे आप लोग सुनकर आप लोग भी हैरान हो जाएंगे आप सब दोस्तों और बुज़ुर्गों के लिए बहुत ही इंफॉर्मेटिक बयान इससे आप लोग सब कुछ सीख जाएंगे कि हमें दीन का काम किस तरह करना चाहिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जजाकल्ला तलम से फरमाया कलम लिख मालिक क्या लिखूँ क़यामत तक होने वाले सारे मामले लिख दे कलम ने लिख दिए कहा कलम लिख मालिक अब क्या लिखूं फ्रमाया लिख ला इलाहा इल्लल्लाह कलम ने सत्तर हजार साल में लिखा इल्लल्लाह मालिक ने कहा कलम लिख मालिक अब क्या लिखूं फ्रमाया लिख मोहम्मद रसूलुल्लाह कलम ने जब मोहम्मद की मीम लिखी ना तो कलम पे वजद आ गया कलम गिर गई इसमें कत लग गई कलम गिरी रही फिर उठी सत्तर हजार साल में कलम ने लिखा रसूलुल्लाह कलम जब लिख चुकी ना तो कहती मालिक तेरी करम नवाजी तेरी मेहरबानी तूने मुझे तोफीक दी है मैंने तेरा जिक्र लिखा है तेरा कलमा लिखा है एल्ला। मैंने कलमा लिखा है एक लाख चालीस हजार साल में सवाल इतना सा है क्या तेरी मखलूक में कोई इतनी उम्र का होगा जो जिंदगी में एक बार पढ़ ले अल्लाह ने फरमाया मेरे कलम मेरे आखिरी नबी होंगे उनका उम्मती एक एक दिन में सत्तर सत्तर हजार मरतबा पड़ेगा ये कलम तो मेरे भाइयों और बहनों बुजुर्गों जिस तरह हम सब बयान देखते हैं और इसमें मुख्तलिफ हजरत हाफिज साहब मौलाना साहब अपनी कारगुजारी बयान करते हैं तो हमें इनसे इबरत हासिल करना चाहिए ये दुनिया और ये दुनिया की ज़िंदगी दो चार दिन की ज़िंदगी ये किसी को क्या पता कि कल वो जिंदा है या मर गया है तो हमें चाहिए कि हम अपने प्यारे नबी मोहम्मद सल्ला वसम की जिंदगी को देखकर और सहबा कराम रजी अन्हो की ज़िंदगी को देखकर उस पर अमल पैरा हो और दिन का काम करे जजाकल्ला माशा था।